आज बनाते हैं मेरा फेवरेट सुपर देसी और क्रीमी मसाला पास्ता। सबसे पहले बटर में थोड़ा गार्लिक और चिकन डालकर सौटे कर लो। अब जाएंगे हमारे सारे स्पाइसी मसाले जैसे हल्दी, नमक और लाल मिर्च। प्याज के साथ भुनने के बाद इसमें ढेर सारा चीज और सॉसेज ऐड कर दो। अब बारी है बॉइल्ड पास्ता और हमारे स्पेशल सीक्रेट पास्ता मसाला की। बस इसे अच्छे से मिक्स करो जब तक पास्ता सॉस में लपट ना जाए।